न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। अफसर बाइक मैकेनिक शॉप का इफ्तिताह बामुकाम टीटी गुट्टा रोड पर अमल में आया। इस मौके पर मेहमान खुसूसी की हैसियत से जनाब जाफर साहब, मोहम्मद राफी साहब, हजरत सैयद शाह जलाल उद्दीन हुसैनी साहब, सज्जादा नशीन बारगाह रहमानिया कोयल कोंडा, सैयद सादतुल्लाह हुसैनी वार्ड नंबर 32 काउंसलर, सैयद मोहसिन वार्ड नंबर 31 काउंसलर, तैयब बशौर सदर टीम सोशल वर्कर्स वेलफेयर सोसाइटी महबूब नगर ने शिरकत की। इस मौके पर मेहमान खुसूसी की गुलपोशी व शालपोशी की गई। मालिक दुकान मोहम्मद अफसर ने मेहमानों का इस्तकबाल किया, शुक्रिया का शुक्रिया अदा किया। इस मौके पर इन्होंने मेट्रो न्यूज़ अपडेट से मुखातिब करते हुए कहा कि इनके यहाँ सभी कंपनी के बाइक सर्विस किए जाते हैं। इन्होंने आवाम से इससे इस्तिफादा हासिल करने की अपील की। इस मौके पर मोहसिन खान प्रकाश, मोहम्मद अब्दुल करीम, फजलत खान कोतवाल रब्बानी के अलावा दोस्त अहबाब की कसीर तादाद मौजूद थी। देखिए ये रिपोर्ट, प्योर रिपोर्ट, मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स। वरकातुहू। अफसर बाइक मैकेनिक की शॉप ओपनिंग किया आज जो भी खुसूसी जो मेहमान आए हैं उनका शुक्रगुजार करता हूं मैं। हमारे सैयद मोहसिन साहब होंगे काउंसलर वीरानापेट वार्ड नंबर 31 के, हमारे सादतुल्लाह हुसैनी साहब और जो है ना हमारे तैयब बशौर टीम साहब का उनका शुक्रगुजार हूँ। और मैं यहाँ पर बाइक मैकेनिक की शॉप लगाया। इंशाल्लाह आपको आवाम को जितना हो सका उतना मैं रिजनेबल प्राइस से आपका काम करूँगा और अच्छी सर्विस दूँगा। और वाटर वॉशिंग के साथ और मैकेनिक शॉप के साथ जो BS6 में जो नए जो प्रॉब्लम्स आ रहे उसको भी मैं हैंडल कर सकता हूँ। ये मेरे पास ये शोरूम का तजुर्बा है और मेरे सीनियर एक मैकेनिक है हमारे शोरूम के, और प्रकाश उनका नाम है, उन्होंने भी वीरानापेट के रहने वाले हैं। उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। जो जितने भी हजरात आए हैं ओपनिंग के लिए उनका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ तहे दिल से। नाजरीन, आप हमारे तमाम प्रोग्रामों का मुशाहिदा YouTube, Facebook और Instagram पर भी कर सकते हैं। अगर आप हमारा प्रोग्राम YouTube पर देख रहे हैं तो मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स को सब्सक्राइब करना ना भूलें और हमारे वेबसाइट www.metronewsupdates.com पर भी मुशाहिदा कर सकते हैं। और देखते रहिए आपका पसंदीदा चैनल मेट्रो न्यूज़ अपडेट्स।